السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد علماء کرام بزرگوں دوستوں ساتھیوں پیارے بچوں میں نے سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت نمبر 32 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے اس مناسبت سے آج میری تقریر کا عنوان ہے شادی بیاہ کے غلط رسم و رواج اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ ہم اور آپ اپنا قیمتی وقت نکال کر یہاں جمع ہیں اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کی حاضری کو قبول فرما لے آمین اس کے بعد میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے یہاں بلایا اللہ مجھے حق بات کہنے خود عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے آمین شادی کے بارے میں سنتے ہی چاہے جس کی شادی ہو چکی ہو یا ہونے والی ہو دل میں ایک امنگ سی آ جاتی ہے اور چہرے پر ایک مسکراہٹ جن کی ہونے والی ہے وہ چاہتے ہیں کہ جلدی ہو جائے اور جن کی ہو گئی ہے وہ کیا بولتے ہیں شادی کر کے پھنس گیا ہوں تو شادی ایک ایسی چیز ہے کہ کرے نہ کرے تو ایسا مسئلہ اس میں کر کے ہی آزما لیا جائے اور شادی کے بارے میں کہا جاتا ہے اور حدیث میں بھی ہے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ان نکاح من سنتی سنن ابن ماجہ کتاب النکاح حدیث نمبر 1846 کہ نکاح میری سنت ہے فمن لم یعمل بسنتی فلیس منی جو میری سنت پر عمل نہیں کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے اپنے سماج میں بہت ساری سنتوں کو ہم اور آپ مردہ کر رہے ہیں بہت ساری سنتوں کو مردہ کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے بہت سارے رسم و رواج دوسروں سے لے لیا ہے اب میں دھیرے دھیرے اپنے عنوان پر آتا ہوں جو آیت میں نے پڑھی ہے اس کا ترجمہ یہ ہے وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ کہ تم لوگ نکاح کرواؤ یہاں دیکھیے کرنے کا نہیں کرواؤ تو ذمہ داروں سے کہا گیا کرواؤ ایاما ایم کی جمع ہے اس مردوں کا نکاح کرواؤ جس کے پاس بیوی نہیں ہے اور اس عورتوں کا بھی نکاح کرواؤ جس کے پاس شوہر نہیں ہے پھر آگے کہا گیا اِن یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلہ کہ اگر وہ لوگ فقیر ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو بے نیاز کر دے گا یہاں غور کرنے کی بات ہے اپنے سماج کے اندر جو مسئلہ ہو رہا ہے شادی کے سلسلے میں نمبر ایک شادی میں بہت تاخیر ہو رہی ہے جلدی شادی نہیں کر رہے ہیں یہ غلط رسم اپنے یہاں ہے بیٹے کی بھی شادی جلدی نہیں ہو رہی ہے بیٹی کی بھی نہیں ہو رہی ہے کچھ لوگ بیٹے کی شادی جلدی نہیں کرتے ہیں اور کچھ لوگ بیٹی کی بھی شادی جلدی نہیں کرتے ہیں کیونکہ اگر بیٹا کمانے والا ہے فائدہ ہے چلنے دو چلنے دو کیونکہ پھر کمائے شادی ہو جائے گی تو کیا معلوم کیا ہوگا شادی اگر ہو جائے گی تو پیسہ دے گا کہ نہیں دے گا تو رشتے اگر اچھے آتے بھی ہیں تو اس کو ٹالتے رہتے ہیں اور مجھے کہنے دیجیے کہیں کہیں ایسا بھی ہو رہا ہے کہ بیٹی کے رشتے آ رہے ہیں لیکن بیٹی کمانے والی ہے تو کچھ لوگ اپنی بیٹی کی کمائی کھا رہے ہیں اور شادی جلدی نہیں کر رہے ہیں پھر بعد میں چل کے کیا ہوتا ہے بیٹی دوسرے کے ساتھ بھاگ جاتی ہے تو بولے بیٹیا نے ناک کٹا دیا میں ہمیشہ تقریر میں کہتا ہوں ہمارے پاس ناک ہی نہیں ہے اب آپ لوگ بولیے گا مولوی صاحب ناک تو دیکھیے میری کھڑی ہوئی ہے ارے بھائی ناک ہے لیکن سونگھنے والی ناک نہیں ہے بیٹی کما رہی ہے 50,000 1,00,000 تو چسکا لگ گیا اور اوپر سے مسکا ملتا ہے
तो इतना जल्दी छोड़ देंगे? कुछ ऐसे लोग इसलिए शादी में लेट है, यह गलत रस्म है अपने यहां। भाई कमाई की जिम्मेदारी मर्दों पर है, बाप कमाए भाई कमाए, शादी नहीं है तो हुई अभी लड़की की, फिर इसी तरह जब शादी होगी तो शौहर कमाए बेटा कमाए। अर्रिजाल कवामून अला निसाई बिमा फजलल्लाहु बाज़हुम अला बाज़िन वबिमा अनफक़ू मिन अमवालिहिम, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 34। मर्दों को अल्लाह ने औरतों पर जिम्मेदार निगरान बनाया है, कवाम हिफाजत करने वाला और देखभाल करने वाला बनाया है। ये तो उल्टा कर दिया हमने और आपने। और आगे जो कहा गया जो मेरी तकरीर से है, बेमा अनफको मिन अमवालिहिम, क्योंकि ये मर्द लोग माल खर्च करते हैं, अब तो उल्टा हो गया। तो तर्जुमा उल्टा कर दूं? अब आप लोग बोलिएगा अरे मौली साहब कुरान का तर्जुमा उल्टा कर रहे हैं, यानी अब औरतें जो है वो मर्दों पर हो गई क्योंकि वो पाल रही है पोस रही है और वो कमा के ला रही है। मेरे भाई हो गैरत पैदा करो, नुकसान बहुत ज्यादा है इसलिए दूसरे के साथ भाग रही है, मैं अलग चला जाऊंगा इसलिए ज्यादा बोलना नहीं चाहता। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम किताबुल बिर वसिला किताब नंबर 45 हदीस नंबर 2631 उसके अंदर है, मन आल जारियतन हत्ता तबलुगा जा यौमल कियाम अना वहुवा हुज़म मा साबिहु, जिसने दो बेटी की सही तरबियत कर दी यहां तक के बालिग हो गई। हमारी और आपकी बेटी या हम में से जिसके पास बेटी है अभी 30 साल की हो गई बालिग नहीं हुई है, 35 साल की हो गई बालिग नहीं हुई है, 40 साल की हो गई बालिग नहीं हुई है, 45 साल की हो गई बालिग नहीं हुई है, नाबालिग ही है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो बेटी बालिग हो जाए शादी ब्याह कर देना, क्या होगा? जन्नत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहेंगे। मेरे भाइयों हम और आप रिश्ते को ठुकराते हैं बेटी के लिए भी। मेरी बेटी अगर 50 कमा रही है या 1 कमा रही है तो सामने वाला डबल कमाने वाला चाहिए। और क्या बोलते, दीनदार देखिएगा। मौली साहब लोगों को अक्सर बोलते हैं मौली साहब जरा दीनदार देखिएगा। भाई दीनदार का मतलब क्या है? नोट छापने वाला भी चाहिए ना, 1-1 लाख 2 लाख कमाने वाला। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जन्नती औरतों की सरदार हैं। कहां गई हैं? अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से जब शादी हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तैयारी करके भेजे, गरीब थे अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो। इसलिए हदीस के अंदर क्या आया, मुसनद अहमद हदीस नंबर 715, जहज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा फी खमीलिन, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को तैयार किया दिया, यानी गरीब दामाद, कोई नहीं करता। जगह ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अपनी बेटी अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह किया, दामाद है जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, गरीब है। सही बुखारी किताब उन्निकाह किताब नंबर 67 हदीस नंबर 5224 खुद कहती है अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तज़व्वजनी अज़ुबैर, जुबैर ने मुझसे शादी की, कुछ है ही नहीं जमीन में से, मिन माल, माल भी नहीं है उनके पास। इसलिए मेरे भाइयों जो लोग अपनी बेटियों का खा रहे हैं आज खाना छोड़ दे वरना आगे चल के भुगतेंगे। वो शादी करवाइए। अभी बहुत सारे केस आ रहे हैं, मौली साहब बगैर शादी के पेट में बच्चा हो गया क्या करें? तो मौली साहब क्या करेंगे, क्या करें मौली साहब? बगैर शादी के पेट में बच्चा है क्या करने का उस अमल का? तो मौली साहब क्या करेंगे, जल्दी शादी क्यों नहीं, या बालिग हो गए तो शादी क्यों नहीं? ये भी गलत रस्म और रिवाज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी नौजवानों को देखते तो क्या कहते? सही बुखारी किताब निकाह किताब नंबर 67 हदीस नंबर 5066 या माशर शबाब मन इस्तता अलबात फल यतज़व्वज फइन्नहु अग़ज़्ज़ुल बसर व अहसनुल फर्ज व मन लम यस्तते फालिह बिस्सौम फइन्नहु लहू विजा। ऐ नौजवानो शादी कर लो, निगाहें नीची रहेगी, शर्मगाहों की हिफाजत होगी, और जो ताकत नहीं रखता वो रोजा रखे, क्योंकि रोजा रखने से वो ताकत टूट जाती है, वो वाली ताकत जिस पर शैतान हावी होना चाहता है। देखा आपने आजकल नौजवानों से पूछे भैया आपने शादी काहे नहीं करना, क्यों नहीं कर रहे भाई? मौली साहब जब नौकरी मिलेगी तब ना छोकरी घर पे लाएंगे, नो नौकरी नो छोकरी। देखिए मेरी उर्दू जरा खराब है उसको मत लीजिएगा, बस जो पैगाम देना चाह रहा उसको समझ जाइए बस। देखा आपने आजकल एक बात और, लड़की वाले क्या देखते हैं कि सामने वाले लड़का को रूम चाहिए अलग से तब देंगे बेटी वरना नहीं देंगे। मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से मदियन आए थे तो क्या हुआ था, قال اني اريد ان انكح احدى اهدم نطي هاتين الا ان تاجرني ثمانيه حجج سوره قصص سوره نمبر 28 ایت نمبر 27 मैं चाहता हूं कि अपनी दोनों बेटियों में से एक बेटी का निकाह आपसे कर दूं, शर्त यह कि 8 साल मेरे पास रहिएगा, 10 साल ना तो आपकी तरफ से और अच्छी बात है।
तो मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से निकले, मदियन आ गए, घर भी मिला, घरवाली भी मिल गई। देखा आपने, इसका मतलब परदेसी को भी अपनी बेटी दे सकते हैं। और अगर आपके पास बेटी है, सामने वाले के पास बेटा है, तो आप भी पहल कर सकते हैं कि मैं अपनी बेटी का निकाह आपके बेटे से करना। कहीं कहीं क्या हो रहा है, नहीं नहीं नहीं, लड़के की तरफ से आएगा पैगाम, लड़की वाले कुछ नहीं करने का। और कभी कभी पैगाम भी जाता है, बोले नहीं ये हमारे खानदान का नहीं है। अरे खानदान का नहीं है, इस्लाम के अंदर एक ही खानदान है, उस खानदान का नाम क्या है भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इजा खतब इलैकुम मन तरजून दीनहु व खुलुकहु फज़वजूहु इल्ला तफअलु तकुन फितनतुन फिल अर्ज़ व फसादुन अरीज़। सुनन तिर्मिज़ी किताब उन्निकाह हदीस नंबर 1084। जब तुम्हारे पास दीनदार और अखलाक वाला पैगाम भेजे तो निकाह कर दो, वरना बहुत बड़ा फसाद हो जाएगा। आज देख लीजिए, नहीं मेरे खानदान का नहीं है, मैं ये हूं तो उसका नहीं है। एक मर्तबा क्या हुआ, ये मैं देहाती टोन बता रहा हूं कि मौलाना लोगों को क्या बोलते हैं अरबी में, शेख साहब। तो एक मर्तबा, ये सच्चा वाकया, मगर अगर आप समझ पाए तो समझ पाए। तो जैसे शादी सेट करने के लिए गए तो खान खान में शादी हो रही है, लेकिन जब बात करने के लिए बैठे तो कहा शेख साहब आप कुछ मसला हल कीजिए। बोले अरे शेख बोल रहे हैं, इसका मतलब खान के साथ शेख की शादी कैसे होगी, इसलिए ये शादी हो ही नहीं सकती। रे भाई शेख मतलब पढ़े लिखे को बोला जाता शेख साहब, आगे वो खान लगेगा। बोले ना हम नहीं मानेंगे, इसलिए वो शादी हुई नहीं। ये सच्चा वाक्य सुना रहा हूं। और आजकल कुछ बहनें ऐसी भी हैं शादी के लिए तैयार नहीं हो, देखो मॉडर्न है, क्या बोलती है वो, कमा रही हूं, शादी करके क्या करूंगी, जिंदगी यूं ही गुजार लूंगी। एक वाकया सुनाता हूं, इसे सबक लीजिए। उसके बाद क्या हुआ, एक मर्तबा वो माहिर नफ्सियात डॉक्टर के पास गई और सीधा बोली, डॉक्टर साहब मैं कमा रही हूं, वेल सेट हूं, पांव पे खड़ी हूं। पहले से भी अल्हम्दुलिल्लाह पांव पे खड़ी हैं, किसने कहा हाथ पे खड़ी हैं आप, अल्हम्दुलिल्लाह। तो डॉक्टर साहब ने कहा बहुत अच्छा आप बोल रही हैं, अरे आप पांव पे खड़ी है, वेल सेट है, सब कुछ है, लेकिन एक बात बताऊं, अगर गलती से कभी गलती हो जाए, ऐसा हो सकता है क्या, तब किसको ब्लेम करेंगी आप। भाई इंसान है, और कभी गलती से गलती हो जाए तो किसको ब्लेम करना, क्या आप अपने आप को ब्लेम करेंगे कि आपने गलती की है। बोले नहीं ये कैसे हो सकता है डॉक्टर साहब। यस यही तो पॉइंट है, अगर आपसे गलती से गलती हो जाए तो आप बोलेंगे कि आपने गलती की। बोले नहीं, शादी इसलिए कर लीजिए ताकि किसी के ऊपर थोपा तो जाए, शौहर के ऊपर थोप दीजिएगा कि गलती इन्हीं से हुई है, तो कम से कम उसी के लिए शादी कर लीजिए, क्योंकि आपसे तो कभी गलती होगी नहीं। आप देख लीजिए घर के अंदर खवातीन नहीं मानती कि उनसे कभी गलती हुई, तो इसलिए मर्दों के ऊपर थोपने के लिए आप शादी कर लीजिए ताकि अपनी पूरी गलती उन्हीं के ऊपर थोप दें, फिर वो तैयार हो गई शादी के लिए। बोले हाँ कोई ना कोई तो चाहिए ना जिनके ऊपर थोपा जाए, कह रहे कमी आपके अंदर है। सही बोल रहा हूं कि नहीं, देखा आपने। मेरे भाइयों जल्दी रस्म और रिवाज को खत्म करना है, तो अपने यहां ये भी एक रस्म और रिवाज जो है वो चल रहा है, बहुत लेट शादी हो रही है, अपने खानदान का नहीं मिलता है। बस दो चार दस रस्म सोच रहा हूं बयान करके आपसे रुख्सत हूं। एक रस्म और है अपने यहां, देखने की रस्म। और देखने में क्या होता, खूब खाना वाना पकता, आराम से खा रहे हैं, खूब दबा के खा रहे हैं, और उसी दस्तरखान को देखकर लगाते, ज्यादा खिलाया तो इसका मतलब देगा भी कुछ ज्यादा। दस्तरखान से देख लेते बखील है क्या, वो बेचारा सूत पर पैसा लाला के 50 आइटम रखता है, जमीन बेच बेच के 50 आइटम रखता है, क्योंकि बेटी को जो दिखाना है, और फुल मेकअप करके ले जाता है दिखाने के लिए, और बेटी को देखने के लिए कौन आएंगे, लड़का नहीं आएगा, कौन आएंगे भाई, तो वो लड़के के जो जीजू है वो आएंगे, तो वो बड़े भैया आएंगे, तो वो दिस आएंगे और डैड, बहन आएंगी, बहनों ही आएंगे और दिस और डैड। अरे शादी उन्होंने करनी क्या, शादी जो करेगा वो देखना। आज तो शादी से पहले ही सब कुछ चल रहा है, देख रहे हैं आप, हेलो फोन पर बात चालू है, हेलो, फिर उसके बाद बाय बाय, हाय हाय, मिलते नहीं, और पेट में ठहरा देते पहले ही, चल रहा है, एक को छोड़े दूसरे को लिए, तीसरे को चौथे को, सब चल रहा है। जल्दी शादी कीजिए ना, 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 मेरा बेटा इतना प्यारा है, इतना लाडला है, लाडला है, प्यारा है, सब कुछ है, राज दुलारा है, आपकी भी बेटी लाडली है, प्यारी है, सब कुछ है, लेकिन
सवालिया निशान है। इंसान के अंदर दो चीज है और दोनों को भूख लगती है। अब बोले अरे मौली साहब आप तो अकेले नजर आ रहे हैं, बोले दो चीज। अरे भैया अल्लाह ने वो सिस्टम रख ही दिया है, रूह के लिए भी गिजा हो, जिस्म के लिए भी गिजा हो, फिर और भी नफ्स के लिए गिजा हो, हलाल तरीका नहीं तो हराम तरीका तो इख्तियार करेंगे। वला तकरबु ज़िना इन्नहु काना फाहिशा वसा सबीला, सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 32। जिना के करीब ही मत जाओ, बहुत बुरी चीज है, बुरा ठिकाना है। आज निकाह मुश्किल है और जिना आसान है, जिना आसान है। अल्लाह ने क्या कहा, फन कहू माताब लकुम मिनन निसा इमसना वसुलास वरुबा फइन खिफ्तुम अल्ला तअदिलु फवाहिदतन औ मा मलकत अयमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 3। तुम लोग निकाह करो औरतों में से, दो से अल्लाह ने स्टार्ट किया, दो से, तीन से, चार से, और इंसाफ नहीं कर सकते हो तो एक से। कहा जाता है अल्लामा इब्ने बाज़ रहमहुल्लाह के पास कुछ लोग गए, उनकी एक ही शादी थी, तो कहा नहनु मिनल मुवहिदीन, अरबी है शायद थोड़ा परेशानी हो, कहा हम लोग तो मुवहिदीन में से है इसलिए एक ही बीवी रखते हैं। तो अल्लामा के बारे में आता है रहमहुल्लाह, अल्लाह करोड़ करोड़ जन्नत नसीब फरमाए, कहा ला बल अंतुम मिनल मुखव्विफीन, तुम लोग डरपोक हो, क्योंकि अल्लाह ने क्या कहा है, जब डरो तो एक से करो। अरे बात समझ में आ रही, अभी मेरे व्हाट्सएप पे आया है महफूज, चार शादी की बरकत, सिर्फ बता रहा हूं, मौली साहब की तरह मत देखिएगा। जिसकी एक शादी होती है वो बीमार रहता है हमेशा, और आप लोग सोच रहे मौली साहब ये क्या बोल रहे हैं, क्योंकि अगर बिचारी बीमार तो ये भी बीमार, और जिसके पास दो बीवी है तो अंगारे में है, इधर गया तो वो अंगारा आग लग गया, उधर गया तो वो लग गया, जिसके पास तीन है वो मेहमान है बस्ती का, घूम रहा है, और जिनके पास चार है वो दुल्हा मियां है, क्योंकि पहले से लेकर चार तक जाने में चार दिन तो लग जाएंगे, तो वो दुल्हे मियां की तरह है, क्योंकि घर वाली भी सचती है, संवरती है, ये किसी ने कहा है, लेकिन कुछ लोगों ने उर्दू में तर्जुमा भेज दिया कि सियर आलमे नुबला के अंदर यह वाकया है जिल नंबर 3 में, लेकिन मैंने अरबी में नहीं देखा, और मुगीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले से उर्दू का तर्जुमा यह घूम रहा, वल्लाहु आलम। लेकिन बताना यह मकसूद है कि जिस चीज के लिए आसानी थी आज परेशानी है। आज देख लीजिए कितने बेचारे बूढ़े लोग हैं और उनकी बीवी गुजर गई है, 45 साल के हैं, लेकिन वो शादी नहीं कर सकते, क्यों, उनके बच्चे मना करते, अब्बा शादी मत कीजिए, क्यों, माल तकसीम हो जाएगा, और अगर वो शादी कर ले तो सब मजा आ गया, बुढ़ऊ का देखो सिठिया आ गया बुढ़वा, शौक चढ़वा रहा बुढ़ऊ का। अरे भाई जायज तरीका है, यानी निकाह करे तो मजाक उड़ाए। मैं ऐसे लोगों को जानता हूं कि पढ़े लिखे लोगों को भी मदरसे से निकाल दिया गया कि आपने डबल निकाह काहे किया। अरे भैया निकाह किया, जिना थोड़ा ना किया है। और ऐसा भी है, लोगों ने बताया कि अगर साइड से कोई गलत काम कर रहा है, बलात्कार कर रहा है, तो बीवी को पता है कि मेरा शौहर जो है इस टाइप, होने दो, लेकिन निकाह करके मत लाओ। यानी वो खुद चाहती है कि उसका शौहर जहन्नम में चला जाए, क्योंकि जो लोग जिना कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं, उनका ठिकाना क्या होगा अगर तौबा इस्तिगफार नहीं किया तो। सही बुखारी किताब उत्तावीर हदीस नंबर 7047। वअम्मर रिजाल वन्निसा वलवरात अल्लज़ीन फी मिस्ल बिमना इत्तनूर फहमु ज़ुनात वज़वानी, नंगे मर्द हैं, नंगी औरतें कहां, तंदूर के अंदर हैं, ये जना करने वाले लोग हैं, मर्द हैं और औरतें हैं। तो अपने यहां जो रिवाज है देखने का, लड़का देखना चाहिए और कोई जाके ना देखे। और आजकल देखने और दिखाने में क्या हो रहा है, एकाक दो महीना, एकाक साल तक एडजस्ट हो जाओ, दिमाग को समझ लो, और दिमाग को समझते समझते पेट को समझा देता है वो, चल ही रहा है। अब मौली साहब खोल के बोलते हैं तो लोग बोलते हैं मौली साहब आप हंसाते हैं। अरे भैया ना हम हंसाते हैं ना हम फंसाते हैं, हम तो आईना दिखा देते हैं। आइए हदीस लेते हैं, सुन अबी दाऊद किताब उन्निका हदीस नंबर 2082। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इज़ा खतब अहदुकुम अल-मरअ, जब तुम में का कोई आदमी औरत को पैगाम दे, फ़इनस्तता यन्ज़ुरु इला मा यदूहु इला निकाहिहा फलियफ़ल, तो जब पैगाम दे दिया उसके बाद अगर देखना चाहता है तो देख ले, ताकि शादी की जल्दी ख्वाहिश हो। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते कि मैंने एक औरत को पैगाम दिया, अब उनके देखने का अंदाज क्या है, वैसे ही देखना चाहिए। वो कहते हैं फखतत तो जारियतन फकुन तो अतखब्बहु लहा हत्ता रई तो मिन हमादान इला निकाहिया व तजव्वुजहा फतजव्वज तो आ, मैंने एक औरत को पैगाम दिया और मैं चुपके से था, शायद वो वहां से गुजर रही थी तो वो छुप छुप के देख रहे हैं, और मैंने देख लिया और मैंने निकाह कर लिया। बताइए इसमें खाना होना खर्च हुआ, 10-15-20-25 लोग गए, लाख रुपया खर्च हो, दिखाने ही में खर्च हो रहा है, सिर्फ दिखाने में खर्च हो रहा है,
मेरे भाइयों, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है। और उसके बाद आगे जो मसला चल रहा है, लेने का माल दबा के लेने का, कई कई लाख रुपया लोग ले रहे हैं। ऐसे गरीब लोगों को भी देखा हो, दस दस लाख रुपया यूं ही दे रहे हैं, सामान अलग देंगे। तो दान दहेज और बारात, इस पर तो बात करना ही, अब कहां कहां मौलवी साहब बात करेंगे। और लेने के अंदाज भी बहुत निराले। संधि जी आप ही बताइए, अगर आप गाड़ी स्कॉर्पियो दीजिएगा तो आपकी बेटी घूमेगी या मैं घूमूंगा? अरे आपके दामाद घूमेंगे कि मैं घूमूंगा? बात तो बिल्कुल सही है। अरे आपकी बेटी घूमेगी, आपका दामाद घूमेगा, हमको कहां नसीब है। और घर के अंदर सामान लेने का तरीका, असल में क्या है, मुझे अब पता चला है कि दान दहेज लेना सही नहीं है, पहले नहीं मालूम था। अच्छा, यानी ये बात नहीं मालूम थी, बाकी असम मालूम है। अब नहीं लेते, हराम हराम हराम, लंबा हराम मारते, हराम, हा बहुत जोर से निकालते लोग। असल में मेरे बड़े बेटे को जो मिला है, जरा मैं वो रूम दिखाना चाहता हूं, कम से कम देख तो लीजिए मेरा रूम कैसा है। और जो लोग घर बनाते हैं, ये बैंक के पैसा से बनाए हुए हैं, और क्या लिखते, हागा मिन फजल रब्बी, मेरे रब का फजल है। अरे आगे भी लिख दो, सूद के पैसा से बना हुआ है। चलिए दिखाइए, समझी जी चाय की दावत पर आ जाइए, दिखा देते। असल में क्या है, ये जो आपका दामाद है ना, होने वाला मेरा बेटा, बड़ा पगला है, उसको सिर्फ एक ही शौक है, स्कॉर्पियो गाड़ी का बस। बाकी दान दहेज तो हराम है, आप जानते ही है। यह अंदाज लेने का, हम कितनी बहनों ने खुदकुशी कर ली, सुसाइड कर लिया। सच्चा वाक्य सुनाता हूं, बंबई शहर का, पढ़ी लिखी लड़की ने सुसाइड कर लिया, खुदकुशी कर ली, आत्महत्या कर ली, मर गई वो। और मीरा रोड का वाक्य है, उसके अब्बा ने क्या किया, उसके अम्मी को छोड़ दिया, तो उसके अब्बा ने दूसरी शादी कर ली। अब बेचारी माँ बेटियां पाले पोसे, बड़ी लड़की है, बात तय हुई, कितनी जगह बारात वापस जाते कि नहीं जाते आप लोग जानते कि नहीं। फटफटिया मोटरसाइकिल, अब्बा बोले कि जी हम नहीं दे सकते, क्योंकि मैंने इसकी मां को तो छोड़ दिया है, ठीक है मैं ही बाप हूं, नहीं दे सकते। शादी टूट गई, वो लड़की बंबई आई जहां रहती थी, और उसके बाद उसने चिट्ठी पर लिखा, छत के ऊपर गई और वहीं से कूद गई, मर गई। बहन को ऐसा नहीं करना चाहिए, सबर करती। मेरे भाई ये कौन जिम्मेदार है? पूरा समाज जिम्मेदार है। फिर बहू जलाने का हक तुम्हें पहुंचता है, फिर बहू जलाने का हक तुम्हें पहुंचता है, पहले अपने आंगन में बेटियां जला देना है। क्या अब आया है ख्याल आराम जा इस नामुरादी में, अब आया है ख्याल आराम जा इस नामुरादी में, कफन देना तुझे भूले थे हम सामान्य शादी में। अरे शादी में कफन भी दे देते, बोलिए शादी में कफन देंगे कि नहीं देंगे, देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? अच्छा एक चीज मैं पूछना चाहता हूं, छुहारा कौन बांटता है, बोलिए ना भाई। लड़के वाले क्यों, क्या लड़की वाला गरीब है, छुहारा खरीद के लाके नहीं दे सकता? तो अजूब है ना, छुहारा देखकर चूना लगा रहा है। आहा, मेरे भाई ये छुहारा भी खुद ही तकसीम कीजिए, खुद ही तकसीम करने का, समझे ना। आज लोग बोलते हैं मौली साहब हराम हराम हराम, कुछ लोग क्या बोलते हैं मौली साहब मैंने बेटियों को दिया है तो बेटे में वसूल करना कि नहीं करना है, कि नहीं दलील। और जैसे बेटा पैदा हुआ सीधा बोल देते मोटा माल आ गया, और बेटी पैदा हुई तो बोलते अल्लाह की रहमत है, अल्लाह जो चाहे। और दान दहेज की वजह से बेटियां जहमत बनती जा रही हैं। जैसे पैदा हुई शादी का सोच लेते हैं लोग, क्या मालूम बेचारी जिंदा रहेगी कि नहीं रहेगी, 13-14 साल की हुई बस तैयारी शुरू हो गई। सही है क्या, क्या हो रहा है, कब जागेंगे हम और आप, कब जगाएंगे? इसलिए अपने लोग अहद कीजिए, जिनके बाप बेटा भैया हमने नहीं लेना, चाहे जो हो जाए तब हो पाएगा। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दान दहेज लिया, यस या नो? नो। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दान दहेज लिया? नहीं लिया। तो हम और आप कहां से ले रहे हैं, किसकी सुन्नत जिंदा कर रहे हैं? उसके बाद एक और रसम है अपने, बहुत सारी रसम है, हल्दी की रसम, मेहंदी की रसम, मुंह दिखाई की रसम, लेकिन अभी बारात का तो अहम बाकी है। बारात कितने जाते हैं भाई, बोलिए, 400-500, और गाड़ियां भी जाती है, और गाड़ी बारातियों के उलट भी जाती है। क्या करेंगे अब, जिनको खुद ही मरना हो तो मौली साहब क्या करेंगे भाई? मौली साहब तो चाहते कि आप लोग ना मरे, बाराती में ना जाए।
और वहां जाकर खाला अम्मा का घर है, पूरी लिस्ट दे देते हैं कि खाने में ये आइटम चाहिए, मैं शुगर का मरीज हूं मेरे लिए वो आइटम बनाइएगा, मैं दांत का बीमार हूं मेरे लिए वो आइटम बनवाइएगा, 50 आइटम ना हो तो शादी हो पाएगी? भाई कुछ भी हमारे बाराती को अच्छा खिला दीजिएगा। आहा, हराम खाने के लिए फरमाइश? अरे आपने खिलाना वलीमा अच्छा। और गए, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, पहले 3 दिन बारात जाते थे, बुजुर्ग हमारे बैठे हैं बताएंगे, अब तो माशाल्लाह एक ही दिन में सब कुछ हो जाता है। लेकिन बहुत, अब एक चीज और है, रस्म और रिवाज पीने में भी आ गया है, पानी भी लोग कीनले पीते हैं, जानते हैं कीनले? देखिए मुस्कुरा रहे हैं भाई, कीनले जिस तरह बिस्लेरी है ना अपने भारत देश में, तो कीनले भी है वो वाला पानी। अरे कल का पानी, नल का पानी देहात में वो अच्छा है, कल का पानी आप निकालिए वो कीनले से अच्छा है। बोले नहीं, कीनले पानी पीने का और बर्तन को क्या आधा खाने का और आधा उसी में छोड़ देने का और उसी में हाथ धो लेने का। और अगर कोई मौलवी खाना खाया पूरा बर्तन साफ किया, देखो मौलवी का साफ कर गया, मिलता कहां है? खलमा का घर है। सही मुस्लिम किताब अशरीफ हदीस नंबर 2064, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तामन कत्तु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी खाने में ऐब नहीं लगाया। तो हमारा ऐब लगाते हैं कि नहीं? जिसके पास घर नहीं है वो जहेज मांगता है, अगर घर हो जाएगा तो जहाज मांगेगा, है कि नहीं? जिसके पास घर नहीं है वो क्या मांगता है? जहेज। और जिसके पास अगर खुद का घर हो जाएगा तो जहाज मांगेगा। और सब बोलता हराम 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 हराम। मेरे भाइयों, इन रस्म और रिवाज की वजह से शादी मुश्किल है और जना आसान है। शादी को आसान बनाइए, कोशिश कीजिए, तब हो पाएगा। इसी तरीके से अपने यहाँ और भी रस्म और रिवाज है, उसके अंदर देखते हैं क्या क्या है। जैसे हल्दी है, मेहंदी है कि नहीं है? ये सब क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया है? नहीं किया। फिर इसी तरीके से सोने की अंगूठी भी दुल्हा बाबू कहीं कहीं पहनते हैं, आप लोग जानते हैं क्या? जबकि सोना मर्दों के लिए हराम है। भाई ये सोने की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ये जो सोना है ना, ये सो सकते हैं भाई, वो सोना हलाल है, लेकिन ये वाला सोना वो हराम है। लफ्ज दोनों एक ही लगता है, लेकिन आप सीधा बोल देंगे मौली साहब बोल दिए सोना हराम है, तो आज से कोई सोएगा ही नहीं। जैसे एक मरतबा एक साहब ने कहा भैया ब्याज हराम है, गौर से सुनिएगा, ब्याज हराम है, हिंदी में बोले बट यानी सूद हराम है। सुनने में क्या है, कभी कुछ लोग ऊंचा बोलते भी हैं, ऊंचा सुन, प्याज हराम है, तो घर पर जाके जितनी प्याज थी सबको फेंक दिया। तो ऐसा मत के मौली साहब ने कहा सोना हराम है तो आज से सोने का नहीं, जागते रहने का। अरे नहीं भाई, उसकी बात थोड़ा कर रहा हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक आदमी को देखा वो सोने की अंगूठी पहनी है, तो क्या किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? लिया और लेकर फेंक दिया। दलील सही मुस्लिम किताब लिबास वजीन हदीस नंबर 2090, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि एक आदमी को देखा सोने की अंगूठी पहने हुए, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया और फेंक दिया। उसके बाद कहा या मैं दो अहदो कुमिल अजमरतिन मिन नारिन फयजल हुआ फी यदी, अगर तुम में का कोई आदमी चाहता है कि आग को ले तो अपने हाथ में डाल ले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए। उसके बाद लोगों ने कहा खुश खात्मक इंतफवी, अरे भाई तुम अपनी अंगूठी ले लो, फायदा उठाओ। तो उस आदमी ने क्या कहा, ला वल्लाह ला अखुज़ु अबदन वक़द तरहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरगिज नहीं, मैं उस चीज को ले ही नहीं सकता जिसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फेंक दिया। अपने यहाँ शादी ब्याह की रस्म में एक रस्म है नेवता की रस्म। नेवता जानते हैं आप लोग? देहाती लोगों को मालूम होगा नेवता। नेवता नहीं जानते? आपको मालूम है नेवता क्या है? इनवाइट। अच्छा, नेवता मतलब यह है कि अगर हमारे घर पे शादी है तो और कई लोगों के घर से दाल चावल कपड़ा पैसा आता है, ताकि उनकी यहां अगर शादी होगी तो हमें भी अगर पैसा दिया है तो 10-20 ज्यादा देके देना पड़ेगा, और अगर नहीं दिया तो कर्जा लाके देना पड़ेगा, और नहीं दिया तो सबको शोर कर देंगे। नेवते का भी रसम बहुत है अपने यहां, नेवते वाली रसम। मेरे भाइयों, अब दादा के जमाने से चला रहा, परदादा के जमाने से चला रहा, तो ये रस्म को जारी रखने का। और इन रस्मों रिवाज में भाई हालात एक जैसे तो होते नहीं, कभी आदमी मालदार है कभी आदमी गरीब है, लेकिन वो रस्म चलते रहती चलते रहती चलते रहती, ये भी बहुत गलत चल रहा है। तो नेवता जो है इस्लाम के अंदर है ही नहीं। हाँ दिया है दे दीजिए, नहीं है तो कहां से लाइएगा? कर्जा लेके देंगे, सूद पर पैसा लाएंगे, ब्याज पर पैसा लाएंगे, लोग लाते हैं और देते हैं।
ख्वाहिश पूरी करने के लिए अब्बा क्या क्या नहीं करते ताकि किसी तरीके से बारात को खुश करके यहां से भेजे, जो बाराती वाला सिस्टम है। मेरे भाई हो क्या हो रहा है, जब इस तरीके से गैदरिंग होती है तो आप देखिए नमाज उमाज कोई नहीं पढ़ता, सिर्फ बूढ़ी माँ ही नमाज पढ़ेगी। और अपने यहां एक चीज और भी चल रही है, ब्यूटी पार्लर वाला है ना, ब्यूटी पार्लर दुल्हन को खास तौर पर सजाया जाता है और सजाया जा रहा। अब आगे चल के तो मुझे डर लगा हुआ कि टैटू भी बना दिया जाएगा और दुल्हा भी टैटू बना के जाएगा, जाएगा लग रहा है, क्योंकि अब सब कुछ बाहर का कल्चर आ गया ना। पहले हम लोग बा थे, अब हम लोग बे हो गए हैं। इसका मतलब क्या है, पहले हम लोग बाहया थे, अब हम लोग नहीं आगे मैं नहीं बोलूंगा, पहले हम लोग बा थे, अब हम लोग बे हो गए हैं। टैटू बनाना क्या होता, बाल अगर दुल्हन को नहीं है तो बाल लगा देते, और बोलने दीजिए इतना मेकअप कर देते बेचारी थे कि दुल्हा मियां दो मरतबा बेहोश हो जाएंगे। अब आसिफ भाई सुन रहे, दोनों आसिफ भाई है, कैमरामैन जो है अपने माशाल्लाह आसिफ भाई, दो मरतबा दुल्हा मियां बेहोश। नंबर एक, जब पहली रात रात में देखा इतना मेकअप बेहोश, सुबह जब मेकअप उतर गया तब बेहोश। इसलिए जो हदीस के अंदर है ना दुआ सिखाई गई दुल्हा दुल्हन के लिए, कौन सी दुआ पता है आपको, सुन अबी दाऊद किताब उन्निका हदीस नंबर 2130, बारकल्लाहु लका व बारका अलैका व जमा बैनकुमा फी खैर, अल्लाह बरकत दे लिए भी खिलाफ भी और भलाई में जमा कर दे। क्यों, इतने मेकअप में रहते हैं ना दोनों, इतने अच्छे लगते हैं कि अगर बारकल्ला नहीं बोलेंगे तो बुरी नजर लग जाएगी, इसलिए ये दुआ सिखाई गई है। लेकिन मेकअप इतना ज्यादा कर देते, बाल लगा देते, ये कर देते वो कर देते, अलग से एक्स्ट्रा बाल लगाना सही नहीं है, इस्लाम के अंदर हराम है, लानत है, फिटकार है। सही मुस्लिम किताब लिबास वजीना किताब नंबर 37 हदीस नंबर 2125 अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत है। तो मेकअप ज्यादा ये करके भी मसाइल पैदा नहीं करने का, मेरा तो ये कहना है कि ब्यूटी पार्लर क्यों, हमारा हर घर ब्यूटी पार्लर हो, अखलाक वाला ब्यूटी पार्लर क्यों नहीं, बेटी को सिखा देने का, बेटिया जा रही हो और वाकई माशाल्लाह जब घर से निकलती है छोटी छोटी बात पर शोर मचाने वाली बेटी जब ससुराल जाती है तो पूरी तकलीफ बर्दाश्त कर लेती, करती कि नहीं करती, लेकिन कुछ ऐसी भी होती जो बर्दाश्त नहीं करती। अपनी बेटियों को सिखाकर भेजिए, अब ये तो घर था वो भी अपना घर है, सास ससुर है, सबको अपनाना है, सबके साथ रहना, एक बड़ी आजमाइश होने वाली है। और इस तरीके से जब सिखा के भेजेंगे तो क्या होगा, देखो नाम नहीं अब्बा का खराब करना, नाक नहीं कटनी, तो ये सब जरा सिखाइए, तकलीफ तो उठानी ही पड़ेगी। जब फातिमा रजी अल्लाह तआला ना तकलीफ उठा सकती है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी है और जन्नती औरतों की सरदार है, तो हमारी और आपकी बेटी काहे नहीं उठाएगी, इसलिए जरा वो सबको बताना बहुत जरूरी है। एक चीज और है, अपने यहां रस्म रिवाज में जब दुल्हा बाबू चले गए तो घर के अंदर उनको ले जाया जाता है, और जब घर के अंदर गए तो सब औरतें इस्तकबाल के लिए खड़ी हैं। लेडीज का क्या रहता, सिर्फ मौलवी को देखकर घूंघट लंबा कर देती, मौलाना साहब आ रहे हैं, बाकी मौली साहब जहां गए पूरा उड़ जाता है। और घर के अंदर देखिए, गांव घर में आप दावतों तबलीग के लिए बुलाइए, खवातीन को बहुत कम आएंगी, लेकिन जिस घर में शादी हो दुल्हा बाबू को देखने के लिए पूरा घर पैक हो जाता कि नहीं, कहां से ये बुलबुल निकल आती है, कहां से बुलबुल, बुलबुल निकलना मतलब इधर से उधर से इधर से उधर से पूरा घर पैक, और सब दुल्हा बाबू को घेरे हुए हैं, है कि नहीं। और साली भी कुछ मिठाई उठाई खिलाती है क्या, दूध दूध पिलाती है क्या, तो वो खिलाती है तो ये भी खिलाते हैं, दुल्हा बाबू भी खिलाते हैं तो जरा चींटी काट लेते हैं, और कभी जूता भी चोरी हो जाता है, ये भी रस्म है क्या। अरे भाई ये तो चोरनी हो गई, और चोरनी का क्या है, चोर चोर का मसला सब चलता है। अब तो कहीं कहीं पर यह भी आया सीधा गेट पर बोल देना ही नो एंट्री, यही खड़े हुए हैं और नमाज उमाज से कोई मतलब नहीं है, घर की औरतों को नमाज उमाज से, बहनों को, इसको, अरे शादी जब उनकी हो रही है जिनके उन्होंने मेकअप करना कि घर की सब औरतें मेकअप कर लेना, देख लीजिए। अरे कपड़े उनके लिए लाए जाएंगे कि सबके लिए, इसलिए तो बेचारा गरीब हो जाता, बाप करेगा तो क्या करेगा। और अगर दुल्हा दुल्हन को देखने जाना हो, शादी ब्याह में शरीक होना हो और इनवाइट अगर किया गया, तो देख लीजिए खवातीन जब जाती है शादी हॉल में तो शादी हॉल की जितनी कुर्सियां हैं वो पर्दे में है, और जो उनके ऊपर बैठेगी वो भी पर्दा है, चलिए रहा खूब फुल मेकअप करके जा रही हैं।
तो बेचारा घर का जो है दुल्हा बाबू जो है ना वो जरा तरसते रहते और दुआ भी करते रहते, अल्लाह कोई शादी उदी हो जाती ताकि मेरी दुल्हन जो है जरा मेकअप वकअप करके जाती तो एक नजर देख तो लेता। क्या हो रहा है समझ में नहीं आ रहा है, क्या है और क्या बताया जाए। गलत रस्म और रिवाज में अपने यहां ये भी चल रहा है कि ये जो है ना हाथ में क्या लगाते, मेहंदी लगाते ना, और पूरे बदन में क्या लगाते, हल्दी। सही है लगाना, और लगाएंगे कौन, भाभी लगाएंगी। अरे किसी और का बदन कोई और छुएगा, मालूम है आपको हदीस के अंदर क्या आया है, सही उलझा में हदीस नंबर 5045, लान युताना फी रास अहदकुम बिमखियतिन मिन हदीदिन खैरुन लहु मिन अयमस्सा इमरातन फला तहिल्लु लह। कील जानते हैं, कील, सर ये कील वो जो लंबा होता है जो ठोकते, कील, वो कील को लेकर सर में किसे ठोकते हैं, कील को, हथौड़ी से, वो हथौड़ी से कील को सर में ठोक लेना ये अच्छा है। किससे अच्छा है, ऐसी औरत को छुआ जो उसके लिए हलाल है ही नहीं। तो क्या भाभी देवर के लिए हलाल है, साली बहनोई के लिए हलाल है? पहले लोग बोलते थे साली आधी घर वाली, अब क्या हो गया है, मैं नहीं बोलूंगा, मौलवी साहब काय को बोलेंगे, साली आधी घर वाली। पहले लोग बोलते थे कि दाल में काला है, अब क्या हो रहा है, पूरी दाल ही काली है। तो मेरे भाई हो, मैं एक आप लोगों से पूछना चाहता हूं, निकाह कहाँ होता है, एक रस्म यह भी है, निकाह कहाँ है, एक बात कह दूं बुरा ना मानिएगा, बोल दूं, मुस्लिम मोहल्लों के अंदर दो चीजें बहुत ज्यादा है, होटल और शादी हॉल। लाइब्रेरी नजर ही नहीं आती है, तो जब लाइब्रेरी नजर आएगी तब ना दिमाग खुलेगा, होटल नजर आ रहा है इसलिए पेट निकलता जा रहा है। अब मौली साहब क्या कहें, अगर मौली साहब ये ऐलान करे शादी हॉल बंद करो बंद करो बंद करो, आइंदा से मौली साहब को कोई नहीं बुलाएगा। शादी हॉल बंद होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? नोटबंदी हुई, गैर मुस्लिम भाइयों ने चाय पर निकाह किया, और हमारे यहां मुसलमानों के यहां कुछ नहीं। मुझको तो समझ ही में नहीं आता, लोग बोलते हैं कि मौली साहब बहुत मंदा है, धंधा मंदा है, कारोबार नहीं चल रहा है, इसलिए हम मस्जिद को चंदा नहीं दे सकते, धंधा मंदा चंदा और अल्लाह के रास्ते में नहीं दे सकते। लेकिन शादी ब्याह में तो कभी कमी नहीं हुई भाई, कभी कमी हुई, 50 आइटम तो आ ही रहे खाने को। और शादी ब्याह में दावत में पहले पहुंच जाते खाने के लिए, वो दावत कभी नहीं चुकते। मस्जिद से 5 मरतबा आवाज आ रही है, हैया अल सला हैया अल फला, वो दावत चुक जा रहे हैं। और खाने की दावत अगर कहीं मिले तो वक्त निकाल के बराबर पहुंच जा रहे हैं। जो कौम खाने के चक्कर ही में रहेगी तो उनके कौम के बच्चे आगे निकल पाएंगे? मुस्लिम कौम कितनी है भारत देश में, कहा जाता है 20 करोड़, बस के कहने को और ज्यादा है। अगर आधे लोग 10 करोड़ लोग एक एक रुपया निकाल दें तो कितने पैसा हो जाएगा जमा? और शादी ब्याह में सब लोग मिलकर तय कर ले बस एक आइटम खिलाएंगे उसके अलावा नहीं, वो पैसे बचेंगे तो फायदा होगा कि नहीं होगा? अरे हमारा स्कूल है मुसलमानों का स्कूल है नहीं, कॉलेज है नहीं, खुद का हॉस्पिटल है नहीं, 2% 2% है ईसाई लोग भारत देश में, हॉस्पिटल उनका है स्कूल उनके हैं, और उनके यहां शादी कहां होती है, चर्च में। तो हमारे और आपके शादी कहां होनी चाहिए थी, मस्जिद में है क्या? हाँ कहीं कहीं लोग मस्जिद में शादी तो करते हैं और सामने ही शादी हॉल है उसके अंदर पूरी सुन्नत को तोड़ देते हैं, दिखाते हैं। मेरे भाई हो, कब हो पाएगा? और उनके भी जो पादरी साहब होते ना उनकी पकड़ बहुत ज्यादा होती, सबको जाना पड़ता, आई उबे बोलना पड़ता, जो आप कहेंगे हम मानेंगे। अपने यहां क्या कहा लोग मौलवियों को मान रहे, इल्ला माशाल्लाह, अगर एक मौलाना बाइकाट किए तो दूसरे मौलाना बोलते हम निकाह पढ़ा देंगे। जो डीजे बजाएगा दान दहेज लेगा बारात ले जाएगा उसकी बैंड बजा देंगे, और कैसा मौलाना हाथ उठाए हुए थे, मौली साहब हाथ ही उठा सकते हैं भाई, मार थोड़ ना सकते हैं। मेरे भाइयों अगर हम और आप मिलकर मंथन नहीं करेंगे तो मंथन कौन करेगा? कोशिश कीजिए। शादी में दो ही खर्चा है, कौन सा खर्चा है, वलीमा करना और महर देना। लोग महर ही नहीं दे रहे, एक चीज और है, बहुत ज्यादा बांध दिया या बहुत कम। कुरान पर निकाह, 786 पर निकाह, बिस्मिल्लाह पर निकाह, महरे फातिमी, वाह रे वाह, वाह रे वाह, चूना लगा रहे, महरे फातिमी ले लिया कैला कुछ भी नहीं, और देने में
मसला। कभी कभी ऐसा भी होता कि पहली रात बोलते माफ करो, बिचारी क्या करेगी, माफ वो भी माफ, यानी मार जो देना वो भी माफ, जबकि उनका हक है। और मैं तो यहां तक कहता हूं कि आदमी को देना पड़ेगा उनके माल में से। कुछ लोगों ने वाकया सुनाया, 50 साल पुराना वाकया, 25 रुपया मोहर था वो भी नहीं दिए, तो आप क्या करें, तो माफ कर दीजिए। कभी कभी ऐसा होता अब्बा की रूह निकल रही है तो अम्मी को पकड़ के लाते, अम्मी अब्बू की रूह निकल रही है, मोहर देन माफ कर दीजिए। ऐसा वाकया देखे मेरे भाइयों, वात उन्नसा सदकात हिन्न नहला, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 4, दो खुशी खुशी उनको दे दो, अदा कर देने का, पूरा दे देने का, आधा देने का या बाद में पूरा देने का, लेकिन देना मरने से पहले पहले देना है, लेकिन हमारे माल में से दिया जाएगा। बेहतरीन निकाह वो है जो आसानी के साथ हल हो जाए, और शादी सादी कीजिए। क्यों? और शादी में खर्च सिर्फ लड़के का है, लड़की का खर्च जीरो है। अरब वगैरह ममालिक में इतना ज्यादा महर है कि शादी नहीं हो पा रही है, और अपने यहां इतना ज्यादा दान दहेज है कि शादी मुश्किल होती जा रही है। वलीमा, बस एक दो बात बयान करके रुख्सत होऊंगा। जो असली शादी है, शादी सादी होनी चाहिए। सही बुखारी किताब उन्निका हदीस नंबर 5155, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का गुजर हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, शादी कर लिए आप, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दावत नहीं दी। आज हमको और आपको कोई दावत न दे, बारात न ले जाए, तो उसका वलीमा खाएंगे? कोई वलीमा नहीं खाता। बोले क्यों नहीं ले गया बाराती? इसलिए तेरा वलीमा नहीं खाने का। मदीना की बस्ती छोटी सी बस्ती थी। आप में से कोई है जो हज पे गए हैं? अभी मस्जिद नबी जितने दूर पर है उतने ही में मदीना था पूरा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी निकाह में बुला सकते थे कि नहीं बुला सकते थे? लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बुलाया ही नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दावत नहीं दी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बरकत की दुआ की और कहा, अल्लाह बरकत दे, वलीमा जरूर करना, अगरचे एक बकरी ही क्यों ना हो। तो यही है, शादी सादी कीजिए, उसका बड़ा फायदा है। रस्म और रिवाज तो बहुत ज्यादा हैं, सबको छोड़ना पड़ेगा। अगर नहीं छोड़ेंगे तो यूं ही चलते रहेंगे, सुकून खत्म हो जाएगा, मसला गड़बड़ हो जाएगा। ये उम्मत रिवायात में खो गई, हकीकत खुराफात में खो गई। इसलिए आज देखिएगा, हमने जो दान दहेज का सिस्टम खत्म नहीं किया है, तो और बीवी जो है सर के ऊपर चढ़ के रहती, ज्यादा बोलिएगा नहीं, मेरे अब्बा ने आपको खरीदा है। अच्छा, आपकी शादी हो गई है? तो शादी सादी कीजिएगा कि नहीं, बोलिए ना इंशाल्लाह। बोले आपकी हो गई? इंशाल्लाह होगी, है ना? तो शादी सादी कीजिएगा, यही पैगाम लेकर जाइए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोगों को शादी सादी करने की तौफीक दे। जोर से बोलिए आमीन। अल्लाह रस्म और रिवाज से दूर रखे, आमीन। आखिर में मैं आप तमाम हजरात के शुक्रिया के साथ रुख्सत होता हूँ, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कुछ सवाल है तो ऐसा ज्यादा भारी वाला मत पूछिएगा, बस शादी ब्याह के ऊपर ही कुछ दिमाग में आ रहा है तो पूछ सकते हैं इंशाअल्लाह। नहीं आ रहा, या तो पूरी बात समझ में आ गई, या पूरी बात समझ ही में नहीं आई, सब बाउंस हो गया। आ गई समझ में अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। बीच में मतलब मेरा ख्याल है 8 से 10 साल पहले कुछ ऐसी मुहिम चली थी कि लोगों ने लड़कियों की शादी में जाना, मतलब जो लड़की की तरफ से शादी होती थी या दावत होती थी उसमें जाने से इनकार कर दिया था। कहते थे कि मतलब शादी को आसान बनाओ, लेकिन अब मैं देख रहा हूँ ये ट्रेंड फिर से टूट रहा है। मतलब क्या जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए? किसकी शादी में? अगर लड़की वाले की तरफ से दावत हो, जैसे आप बारात कहते हो, या इवन उन लड़की वाले भी कार्ड देते हैं सामने से आके आपको कि मेरी बेटी की शादी है। देखिए, अगर लड़की वाले आपको बुलाएं तो निकाह में शरीक हो जाइए, दुआ करके आइए, क्योंकि निकाह जो है कहाँ होगा? शादी हॉल में होगा। उसके बाद क्या होता है, और कुछ है क्या जिसकी वजह से करें? खाने का भी है। अगर कुछ मेहमान लोग आए हुए हैं तो बेचारे लड़की वाले तो खिलाएंगे ना, क्योंकि मेहमान आए हुए हैं। लेकिन इस सिलसिले में मेरे हिसाब से ज्यादा सख्ती नहीं करनी चाहिए। कहीं कहीं के कुछ रस्मों रिवाज ऐसे हैं कि इससे भी और भारी रस्मों रिवाज है जिसको तोड़ना है। कभी कभी आपके बहुत करीबी रिश्तेदार हो सकते हैं, अगर नहीं जाइएगा तो बड़ा मसला हो जाएगा और झगड़ा हो जाएगा। तो वो सब चीजों को देखते हुए बस उतने हद तक, ताकि हम और बड़े मसाइल को हल कर सकें। अज़रूरात तुबीहुल महज़ूरात, परेशानी के वक्त अगर ऐसा मसला है तो दिल ना चाहते हुए भी हाजिर हो सकते। इससे पहले कोशिश ये कीजिए कि दान दहेज की रस्म जो है ये टूटे, ये खत्म हो, बारात की रस्म खत्म हो। अल्लाह वाले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह शेख।
हनीमून में जा सकते हैं? नहीं जा सकते। ओहो, शादी हो गई ना आपकी, अल्हम्दुलिल्लाह। गए थे आप? नहीं से। ओहो सही, अभी याद आया आपको। आसिफ भाई ने अच्छा सवाल पूछा, हनीमून में जाना सही सवाल अच्छा है। आजकल गैर मुस्लिमों की चीजें हम मुसलमानों ने ले लिया है और हमारे यहां भी चल रहा है। हनी के माना क्या होता है? शहद, और मून का माना चांद। ये शहद और चांद क्या है? समझ में नहीं आया मुझे। मैं तो चाहता हूं कि हर रात ही हनीमून मनाइए, हर रोज रोज ईद और हर शब शबे बारात। ये जो पैटर्न दूसरों से हमने ले लिया है, एक एक महीने के वेकेशन पे जाना, मेरे हिसाब से ये लगता है। और भी फतावा लजना दायमा सऊदी अरब का है, उनका भी कहना यही है कि दूसरे मुल्क में जाने का मसला ये होगा। नंबर एक, पहली बात तो यह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सलफ सालहीन से ये चीज साबित नहीं है कि वो शादी के बाद एक एक महीना या 15 दिन वेकेशन पर हनीमून मनाने के लिए जाते थे, ये नहीं है। नंबर दो, इसमें माल का बर्बाद करना है, क्योंकि अल्लाह ने आपको दौलत दी है तो आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए इस बात पर कि बीवी भी दे दिया। तो क्या हो रहा है? शुक्राने नेमत के बजाय कुफराने नेमत हो रही है। वला तुबज़िर तबज़ीरा इन्नल मुबज़िरीन कानू इख्वान अश्शयातीन, सूरह इसरा सूरह नंबर 17 आयत नंबर 26 और 27। तुम फजूल खर्ची मत करो, क्योंकि फजूल खर्ची करने वाले शैतानों के भाई, और शैतान अपने रब का बड़ा नाशुकरा है। तो अल्लाह ने अगर दौलत दे रखी है तो इसमें लोग बहुत ज्यादा पैसा खर्च कर, जा बेटा जा, फ्रांस जा, जर्मनी जा, शिमला जा, मनाली जा, जा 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 जा। फिर आगे चल के अगर ज्यादा खर्च करने वाला हो जाएगा तो देखो, यही माँ आपकी खिदमत नहीं कर रहा है तो चस्का किसने लगाया, मस्का किसने मारा? माँ बाप नहीं मारा है। तो मेरे हिसाब से इसलिए भी सही नहीं। एक चीज और है कि जब बीवी को लेकर जाएंगे बाहर, तो वो बाहर की जो चीज देखेगी तो उनके मन में बैठ जाएगा, क्योंकि वहां उरियानियत है, बेपर्दगी है, सब नंगे रहते हैं। आप देख लीजिए, समुन्द्र किनारे चले जाए, नंगे पड़े हुए औरत भी मर्द भी सब, अल्लाह का अजाब आ जाए तो वैसा वो सीख कर आएगी, और ये भी सीख कर आएगा तो अपने बच्चों को भी ऐसे बनाएंगे नंगे रहने का, तो नुकसान है कि नहीं? नुकसान है। फिर एक चीज और, जब नए नए मुल्क में हम और आप जाते हैं तो पता नहीं रहता, तो ऐसे होटल में ठहरते वहां अंदर से जुगाड़ू कैमरा भी रहता, जानते जुगाड़ू कैमरा मतलब, मियां बीवी मिले भी तो क्या बोलते हैं आसिफ भाई, रात में अगर मिलाप भी करते तो वो छुपा हुआ कैमरा रहता, बेचारे को नहीं पता रहा, सीक्रेट कैमरा, हिडन कैमरा। तो आप दोनों की वो चीज उसमें आ जाएगी, और कई कई मसाइल पैदा हो चुके हैं, फिर वो कहीं के भी नहीं रहे, यहां तक कि औरत ने खुदकुशी भी कर ली। तो नुकसान तो है, फायदे नहीं। इसलिए हनीमून के लिए जो आज लोगों में राज है, इस्लाम उसकी इजाजत नहीं देता। अल्लाह वाला बिसवाल। शेख, यूट्यूब से एक सवाल है, मोहम्मद करके भाई अपने, उनका हाँ, के जो लोग रिश्तेदारी निभाने के बहाने से सारे रस्मों रिवाज में शिरकत करते हैं तो हाँ, क्या ये सही है? रिश्ते निभाने के बहाने से रस्मों रिवाज में शरीक होते तो क्या सही है? कभी कभी क्या होता है, आपके जिस्म को वहां ले जाना ये ज्यादा अहम है, क्योंकि हमेशा के लिए रिश्ते नाते टूट जाएंगे। अगर ऐसा मसला हो जाए तो आप लेके जाइए, देख भाई शादी में आया हूं, आइंदा अगर ऐसा मसला करेगा तो नहीं आऊंगा। तो दावत और तबलीग की नियत लेके जाइए, और आप अगर टोटल उनको छोड़ दीजिएगा तो और गड्ढे में गिर जाएंगे। तो प्यारे अंदाज से समझाने के लिए जाना पड़ेगा। हम लोग को भी कई मरतबा जाना पड़ता है तो सीधा बोल देते, भाई अगर कोई मसला होगा तो रिश्तेदारी है लेकिन इसमें बाय बाय, हाथ दिखाए, हाथ मिलाए और चले। तो उस तरीके से ये कीजिए कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वल्लाह वाला बिसवा। शेख, और एक सवाल है यूट्यूब से कि हाँ, जहां शादी में जहेज म्यूजिक और रस्म रिवाज वाजे है, ऐसी शादी में जाना कैसा है? म्यूजिक जहां बज रहा है वो तो वहां मना है, वहां तो जाना ही नहीं जाना है। उसको बोलना, भैया तू बंद कर तो मैं आऊंगा, बाहर से समझा के आ जाए, बंद करता कि नहीं करता भाई, बंद कर दे। लेकिन बाहर से सुनते सुनते कहीं अंदर ना आप घुस जाए तो बोले भाई बंद कर। तो ये बंद करना सिर्फ दिखाने के लिए मत कीजिएगा, वाकई आप अपने घर में भी बंद रखते हैं, वो अपने मोबाइल में भी बंद रखते हैं तभी, वरना दूसरों, आजकल क्या हो रहा है, लोग इस्लाम दूसरों पर थोपना चाहते हैं कि वो लोग सही हो जाए, भैया पहले हम खुद सही होने का। तो नियत आपकी इस्लाह है, जाइए समझा के आ जाइए, शरीक मत हुई। वल्लाह वाले बिस्सवा। शेख, मेरा सवाल ये है कि जैसे कुछ लोग जैसे वलीमे में बहुत देरी करते हैं, कहीं कहीं तो एक साल या 6 महीने भी गुजर जाते हैं, तो ये कहां तक सही है? वलीमा जो है शादी के दूसरे तीसरे दिन कर सकते हैं,
लेकिन वो बेचारे को हो सकता मालूम नहीं होगा। एक ऑप्शन ये हो सकता है कि उनको जब नहीं मालूम है तो जब मालूम हो गया तब कर लेना है, लेकिन अगर मालूम रहते हुए भी लेट कर रहे हैं तो गोया कि आपके ऊपर जो कर्ज है और फर्ज है उसको आप जल्दी अदा नहीं कर रहे हैं, तो जल्दी से अदा कर दीजिए, क्या मालूम कब क्या हो जाए। वल्लाह वाला बिस्सवा। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ये है कि जैसे आपने बहुत सारी चीजों के बारे में बताया कि ये सब चीज फजूल है और हदीस से नहीं है, तो शादी का वैसे जो बाकी लोग खाने पीने के लिए ही जाते हैं, तो अगर उसमें भी जैसे आपने कहा कि खाना भी मतलब सादा हो, एक सादा होना चाहिए जी। सादा होना चाहिए और खर्चा भी कम होना चाहिए, तो कई बार ऐसा होता है कि खानदान जैसे बहुत बड़ा है उसमें अगर सबको नहीं पूछे या अगर ज्यादा अच्छा खाना नहीं बना सके, स्टार्टर वगैरह ज्यादा नहीं रखे, तो उसमें लोग फिर नुक्ताचीनी चालू कर सकते हैं। सही। इसमें फिर आपका क्या ख्याल है कि कैसे इसको दूर, यानी शादी में नुक्ताचीनी कब करते जब खाना अच्छा नहीं मिला, ये ना। तो मैंने वो हदीस तो सुनाई आपको सही मुस्लिम की किताबुल अशरफ हदीस नंबर 2064 कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो भी खाना आता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खाने में आयब नहीं निकालते। तो अगर ये तरबियत पहले से हुई हुई है, बचपन से हुई है, तो ये आदमी उसमें आयब नहीं निकालेगा। लेकिन कोशिश अपनी तरफ से ये करना है कि हम अच्छा खिलाएं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं ये बोल रहा हूं कि आप सादा ही खिलाइए, इसका मतलब ये नहीं। अल्लाह ने अगर आपको ताकत दी है तो और अच्छा भी खिलाइए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जब मेहमान आए थे तो क्या खिलाया था, भुना हुआ बछड़ा लेके आ गए। तो अपनी ताकत के हिसाब से खिलाइए, ताकत दिखाने के लिए मत खिलाइए, मेरे पास इतनी ताकत है, या सीना निकालने के लिए मत दिखाइए। सही है कि नहीं। अल्लाह वाला बिस्सो। शेख आजकल लोग वलीमा करते टाइम ये एक चीज काफी मशहूर है, सब वलीमा के ऊपर ही सवाल पूछ रहे हैं, शादी अभी किए नहीं वलीमा। चलिए माशाल्लाह पूछिए, उसी की तैयारी है और तैयारी कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सुन्नत के हिसाब से कीजिएगा इंशाल्लाह। चलिए, तो घर से ये प्रेशर आता है कि मतलब हम कभी कभी लोग ताकत से बढ़कर ज्यादा खिलाने की कोशिश करते हैं सिर्फ इसलिए कि इतने सालों से हम जब खाए हैं तो खिलाना पड़ेगा। सही सही। तो ये वही तो है ना, वो न्यूता के टाइप का हो गया, इतने सालों से खा रहे हैं तो खिलाना पड़ेगा, तो ये रस्मों रिवाज ही है ना। तो भाई आदमी के हालात कैसे हैं तो हमेशा दुआ करते रहना चाहिए कि अल्लाह वो दिन ना दिखाए। तो अब ये रस्मों रिवाज जल्दी खत्म नहीं होगा, वो धीरे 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 करते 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 तब खत्म कर सकते। एक बैग आप किसी को बोल देंगे छोड़ दो तो नहीं छोड़ेगा कोई, वो प्यारे अंदाज से करते करते कोशिश करेंगे तो इंशाल्लाह हो जाएगा। दुआ भी करते रहिए, अल्लाह आसानी फरमाए, लेकिन रिश्ते नाते को काटना नहीं है। मैं ये बोलना चाहता हूं ये सब चीज जब है तो सुन्नत पर कहां खड़ा हूं। सही आपने पूछा कि जब ये सब चीज है तो सुन्नत पर कहां खड़े हैं हम लोग। सुन्नत पे हम लोग निकाह पे खड़े हुए हैं, निकाह जो हो गया उस पर खड़े हैं। सुन्नत पे हम लोग जो वलीमा आपको नजर आ रहा है उस पर खड़े हैं। सुन्नत में आपको महर देने में जो नजर आ रहा है उस पर खड़े हैं। बाकी जहां जहां खड़े हुए हैं वो उल्टा सुलटा है, वो तो आपके सामने है। सब तो उधारी धंधे के ऊपर ही है, मोहर भी उधारी धंधे के ऊपर है। हाँ चल ही रहा है। हाँ। तो ये सबको धीरे धीरे खत्म करना पड़ेगा, कोशिश तो करनी पड़ेगी ना इंशाल्लाह। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला सबके दिमाग में डाल दे, बोलिए आमीन आमीन। शेख यूट्यूब से और एक सवाल है कि क्या गैर मुस्लिमों की शादी में जा सकते हैं। हाँ, क्या गैर मुस्लिम की शादी में जा सकते, गैर मुस्लिम की दावत में जा सकते, लेकिन वहां जाके हराम खाना नहीं खाने का। जैसे वहां शराब पिलाए तो नहीं पीने का, वहां अगर म्यूजिक बज रहा हो तो भैया बोलना कि भाई हम साइड ही में खा लेंगे, वहां हमको मत ले जाओ, हम आपके साथ हैं, शरीक हैं, आपको मुबारकबाद देने आए हैं। तो गैर मुस्लिम की दावत कबूल कर सकते, चाहे दावत जैसी भी हो, लेकिन दावत हलाल होनी चाहिए, हराम नहीं। वालेकुम सलाम। अगर दूसरी शादी करना हो तो क्या परमिशन घर से लेना जरूरी है? बहुत बेहतरीन सवाल किया, इरादा है आपका तो दुआ करें इंशाल्लाह। सही सवाल किया, क्योंकि हम लोग हिंदुस्तानी माहौल में है, तो आसिफ भाई का सवाल बिल्कुल अच्छा है कि जब पहली शादी है आप दूसरी करने का इरादा है तो क्या बीवी से परमिशन लेना है क्या। मेरे हिसाब से हम लोग हिंदुस्तानी माहौल में है और अपना ये भारतीय माहौल है और वो सबसे मुतासिर है, तो पहले ही से उनका जहन आप बनाइए, वरना क्या होगा कहीं नुकसान ना हो जाए, कभी कभी उल्टा हो जाता। आप शादी करेंगे सुकून के लिए, आपका सुकून ही गारत हो जाएगा, अरे यार कहां से कर लिया, नहीं क्या होता है ना। तो धीरे धीरे दिमाग बनाते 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 और फिर, लेकिन इस्लामिकल परमिशन अगर कहेंगे कि इस्लाम ने ऐसा कहा है, लेकिन इस्लाम में ऐसा कुछ नहीं कि बीवी से परमिशन लिया जाए, लेकिन माहौल तो बनाना पड़ेगा उनके जहन को, क्योंकि हम लोग हिंदुस्तानी माहौल में। अल्लाह सबके जहन को कुरान और हदीस वाला जहन बना दे, जोर से बोलिए आमीन। शादी, अब मैं एक चीज पूछता हूं, शादी
लेट कर रहे हैं तो आगे क्या होगा, बच्चे जल्दी पैदा होंगे। स्लोगन याद रखिए, शादी कीजिए, बच्चे पैदा कीजिए, वरना कुत्ते पालने पड़ेंगे। घरों में कुत्ते पालने पड़ेंगे कि नहीं? और जल्दी शादी कर लीजिएगा तो पोता पोती हो जाएगा, तो उसी में खेलते रहिएगा, सही है कि नहीं? इसलिए जल्दी शादी होना चाहिए ताकि ये सब बुराई से बचे रहे। देख रहे हैं फिल्मी दुनिया है और कौन कौन सी इंडस्ट्रीज आ गई है, ये मोबाइल फोन है उसके अंदर है, अंदर वो रजाई के नीचे जो देख रहे हैं, सब ने नौजवानों को बर्बाद कर दिया है। इसलिए जो जायज तरीका है निकाह करके, उसके लिए आसानी पैदा की जाए। ठीक है, फिर खत्म करें। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दीन की बात आम करने में आई प्लस टीवी की मदद करें। पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें।